इससे पहले वीडियो शुरू मैं एक थोड़े सीरियस मुद्दे पे बात करना चाहता हूँ। मुझे एक बंदे का फेसबुक पे मैसेज आया कि भाई कह रही यार ये जो जल्दबाजी में लोग गाड़ी चलाते हैं ना, उन्होंने जीना हराम कर रखा है पैदल चलने वाले को। और भाई बिल्कुल सही बात है, बेचारे को तो ठोक भी दिया। और ज़्यादातर पता है कौन होते हैं ये लोग? टीनेजर्स। और टीनेजर्स में ना हल्की सी भी पेशेंस नहीं होती, और उनकी एक टेंडेंसी होती है जो मैंने खुद एक्सपीरियंस की है कि भाई जब मैं गाड़ी चलाता हूँ मेरी खुद की एक मेरी फीलिंग आती है, जो सामने बंदा मेरे चल रहा है ना उसको भैंचोद उड़ा देता हूँ, मैं ठोक देता हूँ साले को। मेरे को सही में ऐसी फीलिंग आती है, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। और शायद आप लोगों को भी आती होगी भाई, मुझे नहीं पता। तो इसलिए कह रहा हूँ भाई, अगर तुम लोग अंडर एज ड्राइविंग कर भी रहे हो तो भाई आराम से चलाओ, कोई टेंशन नहीं है यार। भाई दूसरों की जिंदगी क्यों रिस्क पे डाल रहे हो इसके चक्कर में, है ना? तो बस यही कहना था मुझे। तो कैसे हैं आप लोग? आज मेरे पास इतनी कमाल चीज है ना, इतनी कमाल चीज है कि भाई आपका दिल ना उछल के आपके हाथ में आ जाए।